जब भी मुझे खांसी जुकाम होया करता था, मेरी दादी फटाफट से पानी में गुड़ डालती थी, उसमें इलायची पाउडर, अजवाइन, काली मिर्च और सौंठ को अच्छे से मिक्स करके इसमें काला नमक डालकर धीमी आंच पे तब तक पकाती थी जब तक कि गाढ़ा न हो जाए। और ये बन जाता था हमारे घर के लिए देसी कफ सिरप। इसे बस दिन में 2 बार पीने से खांसी में काफी रिलीफ मिलता है। इस वीडियो को उनके साथ शेयर करो जिनको भी खांसी जुकाम हो रखा है। अगर चाहिए ऐसी कुछ 20+ होममेड रेसिपी तो कमेंट करो और अपना DM चेक करो।